तुम मेरी कविता सुनो। इस कविता का शीर्षक है खून का शोर है कविताएं। तुम कविताओं की बात करते हो, कविताओं का क्या है? तुम कविताओं की बात करते हो, कविताओं का क्या है? कविताएं मुझ में बहते हुए खून का शोर है। कविताएं मुझ में बहते हुए खून का शोर हैं, जो मुझे दिन रात घेरे रहता है किसी खूंसट बूढ़े खंखार सा। कविताएं मुझ में बहते हुए खून का शोर हैं, जो मुझे दिन रात घेरे रहता है किसी खूंसट बूढ़े खंखार सा। मैंने अपने कंधों पर त्रिशूल का निशान बनाकर अपनी सांस रोक ली है। मैंने अपने कंधों पर त्रिशूल का निशान बनाकर अपनी सांस रोक ली है। रोक ली है दौड़ती हुई जिज्ञासा। अब मैं सफेद फ्रॉक पहने हुए स्कूल को लपकती छोटी बच्ची नहीं हूँ, जो राजा विक्रमादित्य की कहानियां सुनने के लिए रात भर जागे। मेरे माथे की लकीरें अब साफ हैं और मुझे अखबार की सुर्खियों में बेदना आता है चेहरा। मुझे उस दम से क्या लेना देना है? मुझे उस दम से क्या लेना देना है, जो जोड़ता रहता है नामाकूल संबंध। संबंध जो कुत्ते की हड्डी बन जाते हैं बार बार। मुझे नहीं होना है उस माहौल में जहाँ हमेशा होती है चीख पुकार, नोच खसोट और बाथरूम में थिरकते पांव और कसैली हिचकियां। मुझे क्या लेना देना है रोशनी की टूटती जुड़ती लकीर से? मेरे लिए देश या वेश, धरती या आसमान, भूख या रोटी, सभी कुछ चिकनी मिट्टी है जो बार बार भुरभुरा कर बदल जाती है कविता में। मेरे लिए देश या वेश, धरती या आसमान, भूख या रोटी, सभी कुछ चिकनी मिट्टी है जो बार बार भुरभुरा कर बदल जाती है कविता में। कविताएं मेरे रक्त का शोर हैं। कविताएं मेरे रक्त का शोर है। कविताएं मुझ में बार बार उमगती हैं, बुझी राख में दबे अंगार सी। बार बार बन जाती हैं यूकेलिप्टिस के नीचे घिसटती हुई धूप। बार बार यूनिवर्सिटी की सड़क पर सुरख चेहरा बनकर दमकने लगती हैं। बार बार हो जाती हैं एक उदास चेहरे की आंखें। बार बार हो जाती हैं एक उदास चेहरे की आंखें। बार बार तुम्हारे कंधों में डूबकर तुम्हें ढूंढती हुई आवाज। कविताएं मुझ में छिपा हुआ विस्तार हैं चिरंतन। मुझ में बहते हुए पहाड़ी झरने की झाग हैं। बर्फ की तंद्रा में डूबी हुई पर्वत श्रृंखलाएं हैं। मेरे जिस्म पर असंख्य आंखें चिपक गई हैं। मेरे जिस्म पर असंख्य आंखें चिपक गई हैं। मेरा मस्तिष्क चपटी धरती को रौंदने लगा है। मुझे सोचने का कोढ़ हो गया है, जो किसी न किसी रूप में व्यवस्था को हिलाने लगता है। मुझे सोचने का कोढ़ हो गया है, जो किसी न किसी रूप में व्यवस्था को हिलाने लगता है। व्यवस्था कोई भी हो, व्यवस्था कोई भी हो, हमेशा गुर्राता हुआ कुत्ता बन हो जाती है, जिसे पालतू बनाया जा सकता है मात्र फेंक कर चूसी हुई हड्डी का टुकड़ा। मुझे संदर्भ बना कविताएं करती हैं मेरा घेराव। मुझे संदर्भ बना कविताएं करती हैं मेरा घेराव। कविताएं ही हैं, कविताएं ही हैं जो हमेशा मेरे विरुद्ध करती रहती हैं संगठन व षड्यंत्र। कविताओं ने दी है मुझे जानकारी,
भूख की, प्यास की, हड़ताल की। पूछिए मत, मुझे सोचने का कोड़ हो गया है। आप कविताओं की बात करते हैं, कविताएं मेरे लिए गाली हैं। माँ की, बहन की, बेटी की, यानी औरत की, समाज की। मुझे बार बार इन्हीं कविताओं ने उकसाया है कि मैं तुम्हारी नस्ल को कुचल दूं, जो रियाती है और हाथ फैलाकर नंगी हो जाती है। नंगी हो जाती है और अपने को इतिहास, झंडे या शताब्दी से ढकने लगती है, या फिर चुन लेती है कुछ पौराणिक प्रतीक, कोई नाम या देश या चेहरा, या कोई घिसा पिटा जुमला। सच, कविताएं मेरे लिए गाली हो गई हैं। कविताएं, कविताओं का क्या है? कविताएं मेरे खून का शोर हैं। कविताएं मेरे लिए कंदील हैं, जलती बुझती। कविताएं वह हथौड़ा है जिन्हें कहीं भी पटक कर स्थितियों को चपटा किया जा सकता है, आवाजों को लुप्त होने से बचाया जा सकता है, और हवा के साथ पैदा होते षड्यंत्र को दबाया जा सकता है। कविताएं जलता हुआ लावा हैं। कविताएं जलता हुआ लावा हैं, विस्फोटक द्रव्य हैं जिन्हें छू लेने पर आदमी नहीं ढूंढ सकता अपनी नकली आवाज, और मुखौटों को पहनकर नहीं घूम सकता चौराहों पर। कविताएं वह घुमावदार रास्ता है जो उम्र की कद्र नहीं करती। कविताएं वह घुमावदार रास्ता है जो उम्र की कद्र नहीं करती, और सभी को भीतर के अंधकार में ले जाकर छोड़ देती हैं रोशनी तलाशने। और सभी को भीतर के अंधकार में ले जाकर छोड़ देती हैं रोशनी तलाशने। कविताएं मुझ में बहती हैं। कविताएं मुझ में बहती हैं और आवाज देती हैं पूरे आसमान को। कविताएं मुझ में बहती हैं और आवाज देती हैं पूरे आसमान को, घेरती हैं चील के झपट्टे की भांति, और सहम जाता है एक दुबका हुआ खरगोश। आसपास निस्तब्धता ओढ़ती हैं कविताएं। आसपास निस्तब्धता ओढ़ती हैं कविताएं। कविताएं मेरे भीतर होने वाला अंधड़ है। अंधड़ जब भी आता है, ये अंधड़, पूरी व्यवस्था की जड़ें हिल जाती हैं, और कविता चरमराता हुआ दरवाजा बन रात के अंधेरे में सुलगने लगती है। तुम कैसे करोगे मुझे परिभाषित मेरी कविताओं से? तुम कैसे करोगे मुझे परिभाषित मेरी कविताओं से, जो तुम्हें दिसंबर के सर्द मौसम में कर देती हैं एकदम निर्वस्त्र? तुम नहीं ढो पाओगे वह जो अंधेरी सुरंग के बाहर भीतर रोशनी की आहट होने तक घटित होता है। तुम नहीं ढो पाओगे वह जो अंधेरी सुरंग के बाहर भीतर रोशनी की आहट होने तक घटित होता है। मेरी कविताएं इन सब में से गुजर कर मेरे भीतर की चट्टानों से टकराती हैं, और किसी फैक्ट्री में काम करते मजदूर के हाथ बनकर मुझे कर देती हैं फौलाद की भांति सख्त और बर्फ की तरह ठंडा। कविता मेरी ना तो मौत है और ना ही मुझे बना देने का ढंग। कविताएं ना तो मेरी मौत है और ना तो मुझे बना देने का ढंग। कोई भी सृजन प्रक्रिया, भाषा, घटना, अखबार या झंडा मेरी कविता की जान नहीं हो सकता। कोई भी सृजन प्रक्रिया, भाषा, घटना, अखबार या झंडा मेरी कविता की जान नहीं हो सकता। मेरे पास है एक पहचान। मेरे पास है एक पहचान जो कविताओं से गुजरकर मेरे पास लौट आती है। मेरे पास है एक पहचान जो कविताओं से गुजरकर मेरे पास लौट आती है, जो ऊंचे से ऊंचे गुंबजों और पर्वत श्रृंखलाओं के रहस्य मेरे भीतर उद्घाटित करती है,
जो ऊंचे से ऊंचे गुंबजों और पर्वत श्रृंखलाओं के रहस्य मेरे भीतर उद्घाटित करती है, जो जो मुझे बना देती है जलता हुआ अग्निपिंड, और मात्र प्रज्वलित अग्निपिंड, जो मुझे बना देती है जलता हुआ अग्निपिंड और मात्र प्रज्वलित अग्निपिंड। कविताओं का क्या है? कविताओं का क्या है? कविताएं मेरी मुट्ठी में बंद शोर हैं। कविताओं का क्या है? कविताएं मेरी मुट्ठी में बंद शोर हैं। जब चाहूं खोल दूं और एक पूरी की पूरी चहचहाती हुई पांख घर लौटने लगे उन्मादित हो। जब चाहूं खोल दूं और एक पूरी की पूरी चहचहाती हुई पांख घर लौटने लगे उन्मादित हो। तुम कभी घर या देश या अपनी धरती का अर्थ नहीं जान पाओगे, क्योंकि तुम्हारे पास वह आंख नहीं है जो आसमान से देखती है और पूरे परिवेश को बांध लेती है। तुम्हारे पास वह हाथ नहीं है जो स्पर्श करते हुए जिस्म का हिस्सा बन जाते हैं और शब्द नहीं मांगते। मेरे पास कविताओं की टिमटिमाती हुई कतार है, जो आंख उठाते ही हथेलियां बांधकर खड़ी हो जाती है। मेरे पास कविताओं की टिमटिमाती हुई कतार है, जो आंख उठाते ही हथेलियां बांधकर खड़ी हो जाती है, और मुझे लगता है कि आकाश के इतने सारे रंगों को बांध लेने का वह मोह, और मुझे लगता है कि आकाश के इतने रंगों को बांध लेने का वह मोह कविताओं की कतार को छोटा व अदना कर देने का षड्यंत्र बन जाएगा। लगातार बहते हुए पानी की कलकल ध्वनि है और उड़ते हुए बादलों की पांख है। डूबती और उगती हुई रोशनी का कलरव है, चहचहाट है। मुग्ध कर देने वाली हरितिमा का विस्तार है। रंग है कि बार बार शब्द बन जाते हैं, फूल हैं कि आंख बन जाते हैं, हवा है कि ध्वनि बन जाती है। अकस्मात कितने स्पर्श फूटते हैं और ठहराव बनकर पूरे जिस्म में फैलने लगते हैं। अकस्मात ही कितने स्पर्श फूटते हैं और ठहराव बनकर पूरे जिस्म में फैलने लगते हैं। आग कहीं से भी उठे, बार बार रक्त की गर्मी बन चेहरा तापने लगती है। मेरे लिए सूरज केवल सिर के ऊपर ही नहीं चमकता। मेरे लिए सूरज केवल सिर के ऊपर ही नहीं चमकता, बार बार सामने खड़ा होकर मुस्कुराने लगता है। और मेरी सांस रुकने लगी है, मेरी आंखें बंद हो रही हैं, और कविताएं हैं कि कतार बांधे खड़ी हैं मुझे पिघलाती हुई। और कविताएं हैं कि कतार बांधे खड़ी हैं मुझे पिघलाती हुई। मेरा जिस्म, मेरा आकार, मेरे सोचने की क्षमता सब विस्फोटित हो उठने को, विश्रंखलित हो जाने को, पूरे विस्तार को बांधने व पीने के लिए आतुर हो रहे हैं। मेरा जिस्म, मेरा आकार, मेरे सोचने की क्षमता सब विस्फोटित हो उठने को, विश्रंखित हो जाने को, पूरे विस्तार को बांधने व पीने के लिए आतुर हो रहे हैं। मेरी प्रज्ञा डूब रही है, मेरी प्रज्ञा डूब रही है। मेरी आंखें मात्र रोशनी हो गई हैं उन्मत्त। मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम, नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम। कविताएं पिघल रही हैं, कविताएं फैल रही हैं, कविताएं सीमातीत हो रही हैं। कविताएं कविताएं पकड़ में नहीं आ रही हैं। कविताएं कविताएं। धन्यवाद।